श्रोते हो नमस्कार आजच्या वृत्तविशेष कार्यक्रमात आपलं मनपूर्वक स्वागत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी काल कृषी आणि ग्रामीण समृद्धी या विषयावरच्या अर्थसंकल्पोत्तर वेबिनारमध्ये दूरदृश्य प्रणालीद्वारे सहभाग नोंदवत उपस्थितांना मार्गदर्शन केलं या वेबिनारमध्ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी केलेलं निवेदन आणि त्यामध्ये मांडलेले विचार आजच्या वृत्तविशेषमध्ये आपण जाणून घेणार आहोत श्रोतेहो केंद्रीय अर्थसंकल्पामध्ये करण्यात आलेल्या विविध घोषणांची प्रभावी अंमलबजावणी करण्यासाठी रणनीती आखणं आणि त्याकरता या क्षेत्रातल्या तज्ज्ञांची एकत्रित चर्चा घडवून आणणं या मुख्य उद्देशानं काल कृषी आणि ग्रामीण समृद्धी या विषयावर वेबिनारचं आयोजन करण्यात आलं या वेबिनारमध्ये खासगी क्षेत्रातले तज्ञ उद्योग प्रतिनिधी आणि तज्ज्ञ सहभागी झाले होते यावेळी उपस्थितांना मार्गदर्शन करताना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी देशाच्या कृषी क्षेत्राच्या विकासासोबतच ग्रामीण भागाच्या समृद्धीसाठी सुरू असलेलं सरकारचं कार्य विविध महत्वाकांक्षी योजना आणि त्यासाठी प्रत्येक घटकाची जबाबदारी आणि योगदान आदी महत्वाच्या मुद्द्यांवर प्रकाश टाकला शेतकरी वर्गाला समृद्ध आणि सक्षम करण्याचा चाहिए संकल्प स्पष्ट चा ही, ही संगित इस वर्ष का बजेट हमारी सरकार के तीसरे टर्म का पहला पूर्ण बजट था इस बजट में हमारी नीतियों में निरंतरता दिखी ही है साथ ही विकसित भारत के विजन में नया विस्तार भी दिखा बजट से पहले आप सभी स्टेक होल्डर्स ने जो इनपुट दिए जो सुझाव दिए वो बजट बनाते समय बहुत काम आए अब इस बजट को और ज्यादा प्रभावी रूप से नीचे उतारने में सही में उसका अच्छे से अच्छा जल्दी से जल्दी आउटकम मिले सारे निर्णय नीतियां प्रभावी बने उसमें आप सबकी भूमिका और बढ़ गई है। श्रोते हो सहा वर्षांपूर्वी सुरू झालेली प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी योजना त्यामुळे ग्रामीण अर्थव्यवस्थेला मिळालेली बळकटी आणि अशा योजना यशस्वी करण्यासाठी तज्ज्ञ आणि दूरदर्शी व्यक्तींचा मिळालेला पाठिंबा यावर देखील प्रधानमंत्री मोदींनी प्रकाश टाकला विकसित भारत के की और बढ़ रहे भारत के संकल्प बहुत स्पष्ट है हम सभी मिलकर एक ऐसे भारत के निर्माण में जुटे हैं जहां किसान समृद्ध हो किसान सशक्त हो हमारा प्रयास है कि कोई किसान पीछे न छूटे हर एक किसान को आगे बढ़ाएं हमने कृषि को विकास का पहला इंजन मानते हुए अपने अन्नदाताओं को गौरवपूर्ण स्थान दिया है हम दो बड़े लक्ष्यों की और एक साथ बढ़ रहे हैं पहला कृषि सेक्टर का विकास और दूसरा हमारे गांवों की समृद्धि साथियों पीएम किसान सम्मान निधि योजना छह साल पहले लागू की गई थी इस योजना के तहत अब तक लगभग पौने चार लाख करोड़ रुपए किसानों को मिल चुके हैं इतनी राशि करीब करीब ग्यारह करोड़ किसानों के खाते में सीधे पहुंचाई गई है छ हजार रुपये सालाना की इस आर्थिक मदद से ग्रामीण अर्थव्यवस्था सशक्त हो रही है हमने एक किसान केंद्रित डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया है ताकि देश भर के हो, भारताचं कृषी उत्पादन आज विक्रमी पातळीवर पोहोचलं आहे मात्र कमी उत्पादन होत असलेल्या आकांक्षी जिल्ह्यांचाही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी उल्लेख केला अशा जिल्ह्यांमध्ये उत्पादन वृद्धीसाठी सरकारी पातळीवर सुरू असलेल्या उपाययोजनांबद्दल त्यांनी यावेळी माहिती दिली आज भारत का कृषि उत्पादन रिकॉर्ड स्तर पर है दस ग्यारह साल पहले जो कृषि उत्पादन दो मिलियन टन के करीब था वो अब बढ़कर 330 मिलियन टन से ज्यादा हो गया है इसी तरह बागवानी में जुड़ा उत्पादन बढ़कर 350 मिलियन टन से ज्यादा हो गया है ये हमारी सरकार के बीज से बाजार तक की अप्रोच का परिणाम है कृषि सुधार किसानों का सशक्तिकरण और मजबूत वैल्यू चेन ने इसे संभव बनाया है अब हमें देश के एग्रीकल्चर पोटेंशियल का पूरा इस्तेमाल करके और भी बड़े टारगेट तय पाने तक पहुंचना है इसी दिशा में हमने बजट में पीएम धन धान्य कृषि योजना का ऐलान किया है ये मेरे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण योजना है इसके तहत देश के सौ सबसे कम कृषि उत्पादकता वाले जिले लो प्रोडक्टिविटी वाले जिलों के विकास पर फोकस किया जाएगा आप सबने विकास के कई पैरामीटर पर एक्स्परेशनल डिस्ट्रिक्ट कार्यक्रम से मिले नतीजों को देखा है इन जिलों को कॉलोबरेशन गवर्नेंस और हेल्दी कंपटीशन का और कन्वर्जेंस का बहुत फायदा मिल रहा है मैं चाहूंगा कि आप सभी ऐसे जिलों से मिले परिणामों का अध्ययन करें और उसकी लर्निंग से सीखते हुए पीएम धनधान्य कृषि योजना को इन सौ जिलों में बहुत तेज गति से आगे बढ़ाएं इससे इन सौ जिलों में किसानों की आय बढ़ाने में मदद मिलेगी श्रोते हो देश डाई च उत्पादन वाढ़ तरी भारत स्वयंपूर्ण होना आवश्यक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संगित पिछले कुछ वर्षों में हमारे प्रयासों से देश में दाल का उत्पादन बढ़ा है और इसके लिए मैं किसानों का अभिनंदन भी करता हूं लेकिन अभी भी हमारी घरेलू खपत का 20 प्रतिशत विदेशों पर निर्भर है आयात पर निर्भर है यानी हमें अपने दलहन उत्पादन को बढ़ाना ही होगा हमने चने और मूंग में आत्मनिर्भरता हासिल कर ली है लेकिन हमें तुअर उड़द और मसूर के उत्पादन को बढ़ाने के लिए और तेजी से ज्यादा काम करना ही है दाल उत्पादन को गति देने के लिए आवश्यक है कि उन्नत बीजों की सप्लाई बनी रहे और हाइब्रिड किस्मों को बढ़ावा दिया जाए इसके लिए आप सभी को जलवायु परिवर्तन बाजार की अनिश्चितता और दाम में आने वाले उतार चढाव जैसी चुनौतियों के समाधान पर फोकस करना होगा श्रोते हो गेल्या दशकभरात शेतकऱ्यांना परवडणाऱ्या दरात धान्य तेलबिया कडधान्य चारा आणि ऊस यासह पिकांच्या नव्या वाणांच्या उपलब्धतेवर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी आपल्या निवेदनात भाष्य केलं ते म्हणाले पिछले दशक में आईसीएआर ने ब्रीडिंग प्रोग्राम में मॉडर्न टूल्स और कटिंग एज टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल किया इससे 2014 से 2024 के बीच अनाज तिलहन दाले चारा गन्ना विभिन्न फसलों में 2900 से अधिक नई किस्मों का विकास हुआ आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि हमारे देश के किसानों को ये नई वैरायटीज सस्ती दर पर मिलती रहे हमें ये भी सुनिश्चित करना होगा कि किसानों की उपज मौसम के उतार चढ़ाव से प्रभावित ना हो आप जानते हैं कि बजट में इस बार अधिक उपज वाले बीजों के लिए राष्ट्रीय मिशन शुरू करने की घोषणा हुई है इस कार्यक्रम में अभी जो प्राइवेट सेक्टर के लोग हैं उन्हें मैं विशेष तौर पर कहूंगा कि इन बीजों के प्रसार पर जरूर फोकस करें ये बीज छोटे किसानों तक पहुंचने लगे इसके लिए इन्हें सीड चेन का हिस्सा बनना होगा श्रोते हो आज जनतेमध्ये पोषण मूल्यांविषयी जागरूकता वाढत असल्याचं सांगत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी सर्व तज्ञ भागधारकांना विविध पौष्टिक पदार्थांना प्रोत्साहन देणारे नवे मार्ग शोधण्याचं आवाहन यावेळी केलं आप सब देख रहे हैं आज लोगों में पोषण को लेकर काफी जागरूकता बढ़ी है इसलिए बागवानी डेअरी और फिशरी प्रोडक्ट्स की बढ़ती मांग को देखते हुए इन सेक्टर्स में काफी इन्वेस्टमेंट किया गया है फल और सब्जियों का उत्पादन बढ़ाने के लिए अनेक कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं बिहार में मखाना बोर्ड के गठन की घोषणा भी की गई है मेरा आग्रह है कि आप सभी स्टेक होल्डर्स डाइवर्स न्यूट्रिशनल फूड्स के प्रसार के लिए नए रास्ते तलाश करे ऐसे पोषण युक्त खाद्य पदार्थ केलेल्या पीएम मत्स्य संपदा योजनेचा उल्लेख करून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी मत्स्य व्यवसाय क्षेत्राचे उत्पादन उत्पादकता आणि उत्पादनानंतरच्या व्यवस्थापनात सुधारणा झाल्याचं सांगितलं दोन हजार उन्नीस पीएम मत्स्य संपदा योजना को लॉन्च किया था इस सेक्टर के वैल्यू चेन को मजबूत बनाने इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने और इसे आधुनिक बनाने की दिशा में ये एक महत्वपूर्ण कदम था इससे मछली पालन के क्षेत्र में प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी और पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट बेहतर करने में मदद मिली बीते वर्षों में कई योजनाओं के माध्यम से इस सेक्टर में निवेश भी बढ़ाया गया जिसके परिणाम आज हमारे सामने है आज फिश प्रोडक्शन दो गुना हो चुका है हमारा निर्यात भी दो गुना हो चुका है हमारा प्रयास है कि इंडियन एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन और खुले समुद्र से सस्टेनेबल मछली पालन को बढ़ावा मिले इसके लिए एक कार्य योजना तैयार की जाएगी मैं चाहूंगा आप सभी इस सेक्टर में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा देने वाले आइडियाज पर मंथन करें और उस पर जल्द से जल्द काम शुरू करें इसके साथ ही हमें अपने पारंपरिक मछुआरे साथियों के हितों की रक्षा भी सुनिश्चित करणे हो श्रोतेहो उभारणी आणि विकासात ग्रामीण अर्थव्यवस्थेचं योगदान मोठं आहे त्यामुळे ही ग्रामीण अर्थव्यवस्था समृद्ध करण्यासाठी भारत सरकार विविध स्तरावर प्रयत्न करत आहे या विषयावर बोलताना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी पी आवास योजना स्वामित्व योजना ग्रामसडक योजना लखपती दिदी आदी योजनांचा उल्लेख केला ग्रामीण भागात बचत गटांची आर्थिक ताकद वाढली असून त्यांना अतिरिक्त पाठबळ मिळाल्याचंही मोदी यांनी आपल्या निवेदनात नमूद केलं एकूणच यंदाच्या अर्थसंकल्पातील विविध घोषणांमुळे ग्रामीण भागाची समृद्धी आणि विकास साधण्यास मदत मिळणार आहे श्रोते हो आपला वृत्तविशेष हा कार्यक्रम आपण न्यूज ऑन आर या ऍपवरही लाईव्ह ऐकू शकता यासोबतच आमच्या मुंबई एअर न्यूज या युट्यूब वाहिनीवर कार्यक्रमाचं ध्वनिमुद्रण आपल्याला कधीही ऐकता येईल याबरोबरच आजचा वृत्तविशेष हा कार्यक्रम संपला हा कार्यक्रम आकाशवाणी मुंबईच्या प्रादेशिक वृत्त विभागानं सादर केला संपादक आणि सादरकर्त्या सरस्वती कुबळेकर निर्मिती सहाय्य स्नेहा कांबळे लेखन आणि समन्वय રવિન્દ્ર વસંતરાવ લોખંડે અને નિવેદન રશ્મી પાટકર